हाय दोस्तों, आज मैं आपके लिए ले आया हूँ 3 in वैक्यूम क्लीनर। ये आप कार में भी यूज़ कर सकते हैं और घर में की छोटी छोटी खिड़कियों में यूज़ कर सकते हैं। टीवी, एलसीडी, मॉनिटर, लैपटॉप। ये बहुत ही डिसेंट है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का, इसकी स्पीड बहुत अच्छी है और ये डिसेंट है। मैं आज इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा। ये देखिए, इसमें आपको अलग अलग कई चीज़ें मिलती हैं। ढेर सारे आइटम इसमें हैं जो कि आपको मिलेंगे। जैसे ये देखिए, काफ़ी पावरफुल है ये। आपको आवाज़ नहीं आ रही होगी लेकिन चल बहुत अच्छा रहा है। इसको आप ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं, ऐसे कनेक्ट करेंगे और इससे आप वैक्यूम क्लीनर से ही काम कर सकते हैं। लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक